हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे एक न्यू वीडियो में। तो दोस्तों, आज नई साल, आप सभी को हैप्पी न्यू ईयर की हार्दिक शुभकामनाएं मेरी तरफ से। तो वीडियो तो अभी जा रहे हैं घर पर खेत से। तो एक कोहरा बहुत ज़्यादा है, ये देख सकते हैं। तो भाई तो घर नहीं पहुँचे हैं, अभी जा रहे हैं दोनों लोग और चलते हैं घर पर, फिर मिलता हूँ मैं आपसे। तो भाई अभी हम नाल गाड़ने वाले हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो तेरी। तो भाई ये नाल है जो अभी इसको घाल रहे थे, दोबारा धर के दिखाऊंगा। घाल तेरी। ओके, काफ़ी मोहल्ला है। अभी आगे ताप रहे हैं हम लोग। इधर क्या कर रहा है इधर, ये देख। तो अभी नहा लिया है, एकदम कंप्लीट है। इधर थोड़ा साउंड चेक हो रहा था, देख सकते इधर 12 इंची पेड़ लगा हुआ है। और इसके लिए नेटवर्क प्लेट लाए हैं, ये वाली 12 इंची के लिए। ये वाली नेटवर्क प्लेट टूटर के लिए E26 DJMA का प्रो कंपनी की है, देख लो। और ये वाली 15 इंची के लिए लाए हैं। 15 इंची 400 वाट 400 वाट और 60 वाट की एचएफ दोनों पेटी में लगाएंगे। नीचे जो आप देते रहते हैं बचती रहती हैं, उनमें लगाएंगे। ये 2 15 इंची के लिए और ये 2 12 इंची के लिए शीशा में रखे हैं। इनमें जब लगी है 80 वाट की, निकाल के उसमें 40 वाट की लगाएंगे इस वाले में, क्योंकि ज़्यादा आवाज़ हो जाती है 20 के हिसाब से। तो मिलते हैं थोड़ी देर में। तो भैया अभी दोनों में नेटवर्क प्लेट लगाएंगे। फिलहाल में नेटवर्क प्लेट लगी हुई है, पर वो 80 वाट की है, तो इसको हम लगाएंगे ये वाली छोटी वाली 450 लगाएंगे। 450 लगाएंगे, इन दोनों में लगाएंगे। उसको निकाल कर चलिए मैं आपको इस पर जाली खोल लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। तो जाली खोल ली है, आपको दिखाता हूँ। 12 इंची 2.5 वाट स्पीकर लगा हुआ है और 40 वाट की एचएफ है। मैं आपको एचएफ निकालता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। तो देख लो 2.5 वाट स्पीकर, डीजे मास्टर कंपनी का 2.5 वाट की स्पीकर। तो अभी हम लोग ये वाली एचएफ निकालेंगे, ये अंदर लगी हुई है ये वाली, और इसमें छोटे एचएफ लगाएंगे। ये वाली छोटे लगाएंगे 450। नेटवर्क प्लेट निकाल ली है। ये वाली 450 है, पर ये 80 वाट यूज होती है, और ये वाली 20 30 और 40 वाट में होती है यूज। तो हम ये वाली लगाएंगे सस्ती वाली, क्योंकि ये 80 वाट की है, तो इससे टूटर उड़ जाता है बार बार। तो हम इसको निकाल के इसको लगाएंगे, छोटी वाली को दोनों में। इसको भी निकाल लेते, फिर आपको दिखाता हूँ इसको भी निकाल के। ये आ गई, ले भाई आ गई वाली बाहर। अब यही लगाएंगे दोनों में एक एक करके। तो वही दोनों टूटर चेक कर लेंगे मशीन से, तो मशीन आ छोटी वाली, ताकि सही है ख़राब है, कि कोई एक टूटर में फुका हुआ है वो पता नहीं पड़ पा रहा है। तो ये कनेक्शन हो रहा है, अभी ये चेक करेंगे बाकायदा, फुल एकदम कंप्लीट सेट रखना है। तो ये वाला टूटर सही है और टूटर ख़राब हो गया वाला है, तो चेंज करेंगे।
ये सही है। भाई ऐसा खोल लिया, बाहर निकालते हैं, आपको दिखाता हूँ। देख लो भाई, ये रही। ये 35-40 वाट की होती है जब, तो ये ख़राब हो चुकी है क्योंकि इसमें ये 80 वाट की नट प्लेट लगी हुई थी। तो अब लगाएंगे छोटी वाली जो इसके हिसाब की होती है, ये वाली। इसमें खोलो फटाफट से। वही रहा इसका डायफ्राम जो कि डालेंगे, मेड इन कोरिया कंपनी का है। इसे खोलते हैं फिर आपको दिखाते हैं। चलो, तो वही खोल चुकी है अपनी एचएफ 30-35 वाट की। ये देखो, इसका नट खोलो फटाफट। तो ये खोल चुकी है, मैं आपको दिखाता हूँ ये उड़ी कैसे है। तो दोनों पेटी टोटल चेक हो चुके हैं, नया प्लेट लगा दोनों में। और इनको पैक कर देते हैं, फिर आपको इसकी साउंड टेस्ट सुनवाता हूँ। तो ये अपने दोनों 12 इंची एकदम रेडी हैं बजने के लिए, एकदम बकायदा चकाचक है दोनों, सब पूरा एकदम सब चेकिंग हो चुका है। अब चलते हैं, आपको साउंड टेस्ट सुनवाता हूँ। जिस भाई को भी बुकिंग करना हो हमें कमेंट कर देना, अपना नंबर दे देना। और यदि किसी को ख़रीदना भी हो तो 30,000 रुपये का पेयर, जिसमें 12 इंची 2.5 वाट के स्पीकर लगे हुए हैं और 40 वाट की एचएफ लगी हुई है। 30,000 रुपये इसका प्राइस है। किसी को ख़रीदना हो और कमेंट कर देना। पैंट है, कम्बल नहीं है इसमें, पैंट कर रखा नीला। बस आज वीडियो यहीं पे करते हैं वीडियो के एंड, और कल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। तो तक लिए